मॉर्निंग गाइस, कैसे हो आप सब। आई होप आप सब अच्छे होंगे। और सुबह से उठ के तो मेरा दिमाग घूम चुका है, क्योंकि सुबह उठी और पापा ने बोला कि पूरा पानी हो रखा है। और जब मैंने आके देखा एंड गाइस आई वाज लाइक कि ये क्या। फिर से रात भर बहुत अच्छा था, बट रात को इतना ज्यादा बारिश हुआ है, इतना ज्यादा बारिश हुआ है कि पूरा हमारा यहाँ का एरिया देखो पानी पानी हो गया। देख रहे हो, देखो, रुको, अभी देखो कितना पानी, पूरा सीढ़ी तक फिर से पानी आ चुका है गाइस। अब फिर से ये सूखने में कितना टाइम लगेगा। इतना मतलब कि टाइम से तो थोड़ा सा सूखा था, अभी फिर से वही हाल है। पहले बैक कैमरा से आप देखो, ये देखो कितना पानी हो रखा है। और ये वेव्स टाइप में आ रहे हैं, क्योंकि उधर से गाड़ी आ रहा है ना, तो इसकी वजह से यहाँ पे वेव्स बन रहे। बाकी देखो ये छत वाले जो रहते हैं ना, उनका सामान यहाँ पे रखा हुआ है, उनका किसी रिलेटिव का। बाकी सारा सामान पानी में डूबा हुआ है। और ये देखो पानी कितना भरा हुआ है यहाँ पे। फिर से इसमें मछली आई होगी, मछली घूम रही होगी लास्ट टाइम के जैसे। और ये पानी सूखने में पता नहीं कितना टाइम लगेगा, भगवान ही जाने। तो इससे हमें यही पता चलता है कि हमें इस पानी से कब मुक्ति मिलेगी पता नहीं। जब देखो तब पानी भरे जाता है, भरे जाता है, भरे जाता है, सूखने का नाम ही नहीं लेता है यार। पता नहीं, अब फिर बाहर निकलने के लिए 10 बारी सोचो, क्योंकि पूरा पानी यहाँ पे भर चुका है। क्या कर सकते हैं। पानी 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 मैं भी आ रहा है पानी में, इतना पानी हो रखा है। कहाँ डालेगा उसको, कैटरपिलर को कहीं और अच्छे से रख दो। कितना पानी हो रखा है देखो भाई साहब, फिर भी बारिश नहीं रुका। ओ भाई, पानी ही पानी। अभी तो थोड़ा कम हुआ है 2-3 घंटे में गाइस पानी। और मैं पानी में आ गई हूँ इतना पानी है देखो, चारों तरफ बस पानी ही पानी है, और हम पानी में तो घूम रहे हैं। देखो ये देखो पानी कितना है। मैं थोड़ा सा आगे जाके दिखाता है कितना गंदा गंदा पानी। नहाना है अभी, इसके लिए मैं घुस गई, वरना मैं नहीं घुसती। बहुत गंदा पानी है, बहुत गंदा। दो दिखाती है, दो ये देखो, इधर देखो, इधर देखो। और आगे तो है, तो है ही, और इधर तो है ही, पूरा पानी भरा हुआ है। और मैं पानी में यहाँ पे घूम रही हूँ गाइस। मैं दिख रही हूँ कि नहीं पता नहीं। ये देखो, चलो घर पूजा करना है मेरे को, देर हो रहा है ऐसे ही, 12 बज गए हैं। चलो, आई एम बैक। सो मैं खाना पीना खा के पूजा वूजा करके आई हूँ छत पे, क्योंकि अभी मोटर चल रहा था और मुझे चेक करना है कि पानी कितना है, क्योंकि 2-2 टंकी और आधा घंटा से ऊपर से चल रहा था। अगर भर गया, नीचे गिरने लगा, तो ऑलरेडी इतना पानी भरा है, और ज़्यादा गिरेगा तो क्या ही होगा। तो मैंने मोटर तो बंद कर दिया, बट पानी देखने गई, पानी अच्छा खासा यहाँ पे भर चुका है। और एक नहीं, 2-2 टंकी में। ये देखो, इसमें पूरा इतना हो रखा है, और इस वाले में भी भर रखा है। खुलेगा, खोल के देखो। ये तो जल्दी खुलता ही नहीं है यार, इतना टाइट है। बाप रे, खुल जा। देख रहे हो कितना टाइट है। हाँ, ये मेरे से ना खुल रहा है। अरे बाप रे, खुलना ना, खुलेगा मेरे से। अबे यार, खुल ही नहीं रहा। नहीं खुलेगा ये मेरे से, नहीं खुला मेरे से। टंकी इतनी लेजी हूँ और इतना गंदा हूँ कि मेरे से टंकी का ढक्कन नहीं खुला है। ऑब्वियसली एक हाथ में फोन पकड़ा है, तो कहाँ से ही खुलेगा। और छत पे आई देखने के लिए, पूरा छत तो पानी पानी हो रखा है, बट उसके साथ में यहाँ पे धूप भी निकल चुका है, जो कि बहुत अच्छा बात है। बट क्या फ़ायदा, धूप निकलता है, बारिश होती है, फिर सारा कांड होके फिर से पानी भर ही जाता है। वही हाल होता है और कुछ भी नहीं होता। और पूरा तरफ में फिर से पानी जो है वो भर चुका है। आपने देखा, मैं जब पानी में घुसी थी तो कितना ज़्यादा पानी हो रखा है। बहुत पानी हुआ है गाइस, बहुत पानी। और रात भर जो है वो नॉन स्टॉप पानी मतलब गिर ही रहा था, बारिश हो ही रहा था, हो ही रहा था। और सुबह में 6 बजे के आसपास में अचानक से फिर से तेज बारिश आई, और पूरा जो है हमारे सीढ़ी तक में पानी जो है वो पहुंच गया। वरना उतना तक पानी पहुंचा नहीं था, बट अचानक से होके इतना ज़्यादा पानी जो है वो मतलब पहुंचा है। और छत से देखो कि कितना पानी हो रखा है। ये देखो, देख रहे हो ना कितना पानी। फिर से इधर तक का पानी पूरा भर गया, इधर भी भर गया पूरा। यहाँ पे मैं गई थी ना, रुको, साइड में जाने में डर भी लगता है यार। ये देखो, ये देखो, हमारा घर का जो अंदर का दरवाजा है, गेट है, वहां तक ये सब अंदर में पूरा में पानी भरा हुआ है। ये सब देखो, देख रहे हो ना, पूरा पानी पानी हो रखा है। छत पे भी पानी पानी हो रखा है। थोड़ी सी बूंदाबांदी भी हो रही है, और थोड़े थोड़े से धूप भी निकले। भगवान जी, वाह कितना सुंदर दिख रहे हैं। रुको, ये देखो, देख रहे हो ना सूरज भगवान जी को। और बाकी इधर देखो, पानी से मेरा चेयर जिसपे मैं बैठती हूँ पूरा तत्तम हो गया। इसको मैं पानी गिरा दूं पहले, देखो। और बाकी मेरे सारे पेड़ पौधे, इसमें तो हरियाली आ गई है इस पानी से।
एंड यू नो बारिश से एक चीज़ यहाँ पे गलत हो रही है कि जो चिड़िया आते थे ना, जैसे कि मैनी हो गया, मैना हो गया, गौरैया हो गई, जो हमारे घर के पास में आते थे खाने के लिए, अभी इतना पानी वानी भर गया है कि वो भी नहीं आ पा रहे हैं खाने के लिए। और वो आएंगे तो खाएंगे कहाँ पे, क्योंकि पूरा में पानी भरा हुआ है। जब मैं मतलब गई तो आया हुआ था सीढ़ी के सामने, मतलब सीढ़ी जो वाल है वहाँ पे जहाँ पे वो बैठता है। और जैसे ही मैं वहाँ पे उसको बिस्किट देने के लिए गई, वो इधर उधर ताकने लगा कि कहाँ पे खाएगा, कहाँ पे खाएगा, क्योंकि वहाँ पे पानी है तो वो कहाँ ही खाएगा। मैंने बिस्किट जो है साइकिल के सीट पे रख दिया, बट फिर भी वो आई थिंक आके नहीं खा पाया, क्योंकि उसको समझ में नहीं आ रहा था कि वो कैसे आके खाए। बट फिलहाल पूरा पानी पानी हो रखा, अब सूखेगा तभी सोच रही हूँ छत पे ला के उनको जो है अच्छे से साइड में जहाँ पे सूखा दिखे वहाँ पे दे दूंगी, क्योंकि छत पे भी वो लोग रहते हैं तो छत पे खा ही लेंगे। बट फिलहाल की अपडेट यही है कि बारिश से हाल बेहाल है गाइस, बहुत ज़्यादा बेहाल है। और मैं टंकी चेक करने के लिए आई थी, तो अब फिलहाल घर ही जाती। देखो चिल्ला रहा है ना बैठ बैठ के, यहीं पे साइड में थोड़ा थोड़ा सा सूखा है ना, यहीं पे ला के दे दूंगी, चावल वो अपना खाएगा। बट फिलहाल मैं अभी घर जाती हूँ, क्योंकि मैं टंकी चेक करने आई थी। अभी खाई हूँ खाना तो थोड़ा सा हैवी हैवी फील हो रहा है, क्योंकि मैंने ओवर ईटिंग कर लिया है। सो मुझे थोड़ा सा आराम चाहिए, थोड़ा सा आराम करूँगी। टंकी चेक करने के लिए थोड़ा सा आ गई और आराम करूँगी, उसके बाद मैं आपसे मिलूँगी। बट फिलहाल तो अभी मैं घर जा रही हूँ, बहुत गर्मी भी हो रखा है और बारिश भी। चलो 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 चलो। और जब मैं घर आई छत से, तो देखोगे यहाँ पे क्या हो रहा है, दावत चल रही है गाइस, दावत। और वो किसकी, मेरे मिट्ठू टकलू की। ये देखो देखो, सो तू खा ना, काहे गुस्सा हो। अरे मेरे मिट्ठू को तो उड़ा रहा है, देख लो ये कितनी गुंडी है, अकेले इसको सारा खाना होता है। देखो देख रहे हो, हट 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 हट। मेरा बेटू आ गया मेरे पास। आजा बच्चा, मेरा बच्चा भगा दिया सोना को। देख रहे हो कितना गुंडी है टकलू, मेरे मिट्ठे को भगा दिया और खुद बैठ के खा रहा है मेरा बच्चा। देखो इसकी बदमाशी देखो, इसकी बदमाशी देखो, गुंडी को देख रहे हो ना कितना गुंडी है। बेटा आजा, तो तू खा ले बेटा, आजा आजा इधर। आ गया मेरा पुनुआ फिर से। जो पुन्नू खा ले, तो पुन्नू जो। अभी मिठुआ बहुत जोर से अटैक किया था टकलू को। देखो गाइस, अब यहाँ पे झगड़ा वगड़ा ना हो जाए दोनों की। बेटू खा ला जोत, मिठू के खाए रहा जोत को, झगड़ा ना करिए जोत को। खा ला जोत को, पुन्नू के भी खाए ला जोत। देखा ना आपने दोनों की हरकत, दोनों नहीं स्पेशली टकलू। ये गुंडी जो है ना, ये बहुत बदमाश है। ये गुंडी बहुत बदमाश, बहुत ज्यादा। देख रहे हो ना कैसे कैसे सारा प्लेट फेंक रहा है। देखो देखो, देख रहे हो ना गुस्सा इसका, देख लो इसको, मेरी गुंडी को। छोड़, इतना गुस्सा काहे कर दिला तुझको, नो जाओ। देखो गुंडी कहीं की राक्षसनी, बेटा के अभी कुदा दी। देखिए भाग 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 बेटा भाग। आ गया मेरा बेटा, आ गया। इतना गुंडा कोई कैसे हो सकता है, कैसे इतना गुंडी। इसको पीटूंगी, मैं पीटूंगी। सारा खा रहा अकेले बैठा बैठ के, मेरे मिट्टू को नहीं दे रहा खाने। आ बेटा, हम तो क्या अलग दे दें, चलो मैं अलग दे देती हूँ बेटे को खाने के लिए। सोना किसू दे देगो, किसू दा। ओ मेरा बच्चा की खाई ना दिला, और किसू दा। देखो गुस्सा हो रहा है मिठुआ को किसू कर रही हो, तो मिठू किसू दा। मेरे को भी खिला दिया मिठुआ। तो ये लोग पपीता का जो बीज होता है वही खा रहे हैं, और मैं इनको खाने देती हूँ, और टकलुआ को अलग करके, मिठुआ को अलग अलग करके देती हूँ, क्योंकि साथ में खाएंगे तो फिर यहाँ पे युद्ध ही होगा गाइस, और कुछ भी होने वाला है नहीं। मेरे बेटे को भगा देता है, सोना को। मेरा सोना जा खा ला जा। हो गया इसका खाना। ओए गुंडी, तेरे को कैसे पता चल जाता है कैमरा के बारे में? इसको पेट दम के ये खा के आया, इसको कैसे पता चला कि मैं रिकॉर्ड कर रही हूँ? मेरे को अटैक करने लगा गुंडी। नो बेटा, गुस्सा ना करी के जब इतना गुस्सा ना कर। इन्हें भी देखा था, तू ही मारा तो पुनः तेरे को भी बोलूं क्या? आ कटू नहीं। अब मेरे को उगल के खिला रहा है। ठीक देख रहे हो, शुरू हो गया इसका नाटक। बेटा आएगा क्या पुन्नू? गाइस मेरा मिठुआ छटपटा रहे आने के लिए। चलो गुंडी नो, गुंडी नो, गुंडी। ये देखो मैं मिठू के देखे हाथ, इधर आओ बेटे, आ पप्पू आओ, चो ना आओ, आ जाना। देखो ये बैठा हुआ है, जैसे बोले मिठू है नहीं देखा बेटा, क्यूट मारो पुन्नू। देख ना, टकलू को देख के गुस्सा हो रहा है मेरा मिठुआ, टकलुआ को देख के।
सुना हुआ प्यार कर दे माजा, प्यार कर दे माजा। हाँ नहीं देखा हमारे पास, नहीं देखा हमें, देख ना हमें, देख देख, वाह बेटे क्यूट है मेरा सोना, आजा। है देखा नहीं, मैं देखा था कौन बा, देखा था हमारा क्यूट है पुन्नू। गुस्सा होता था बेटा क्योंकि मैंने टकलू को लिया है ना, तो इसलिए मिठुआ को थोड़ा सा जेलसी फील हो रहा है गाइस। एंड रिंग नेक पैरोट को बहुत जलन होता है जब उसको प्यार करने वाले लोग किसी और को प्यार करे, और यहाँ पे मैं टकलू को प्यार करी तो ऑब्वियसली मिठुआ को गुस्सा आएगा ही, और इसलिए मेरा मिठुआ यहाँ पे गुस्सा हो रहा है। सोना और मेरा बच्चा, बट इन दोनों में एक डिफरेंस है गाइस। अगर मिठुआ को गुस्सा आता है तो थोड़े सा मतलब धीरे से चुट्टी काट के जो है वो साइड कर देता है, बट ये टकलुआ ऐसा काटता है कि वो काट के खून ही निकाल देता है, मतलब गंदा वाला खून निकालता है, बहुत खतरनाक वाला काटता है। और मेरा सोना यहाँ पे बैठा हुआ है और इसका रस्सी खुल गया, ये कब गिरेगा कोई ठिकाना नहीं है। इसका रस्सी मैं फिक्स करवाती हूँ पहले, वरना ये देखो खुला हुआ है, देख रहे हो ये पूरा खुला हुआ है, और ये कब गिर जाएगा कोई ठिकाना नहीं, गिरेगा तो इसको ही चोट लगेगी। ये देखो मेरे मिठुआ को छटपटा रहा है भैया इसके लिए, और ये रस्सी जो है ये देख सकते हो आप पूरा खुल, देख रहा है कैसा हो गया ये, ऑब्वियसली इसलिए तो ढीला होता है ना। और टकलुआ को देखो जाने के लिए, बाप रे बाप, इसको देखो जाने के लिए क्योंकि भैया छू रहा है ना उसको, इसीलिए हो गया, ठीक हो गया। आउच, सो दोसर बाने के ऊपर चढ़ा दो इसको। गुंडी जा, गुंडी गिरेगी गिरेगी, देख रहे हो कैसे गुंडी जैसा कर रहे हैं, चौथ गुंडी बन गई चुटको, नो चुटको, देख रहे हो डिफरेंसेस, ये कितना गुंडी है और मिठुआ कितना आराम से बैठा हुआ था, और अब ये कैसे अटैक कर रहा है, टकलू पकलू गुंडी, आई गुंडी चौथ इन्हें देखा, बाप रे, देख रहे हो ना कितना गुस्सा हो रहा है, देख चौथ इन्हें पे गुस्सा ना हो तो इतना गुंडी है ना ये बेटा। अभी तो हमके खाना खिलाए दो चक्कू, तो दीदी के खाना खिलाए दो चक्कू, देख रहे हो ना नौटंकी इसकी। ओए फिर अटैक, ओए ये इसके पास अगर मोबाइल चला गया तो ये चीर फाड़ कर देगी। आ बेटा आओ, देखती हूँ बुला के आता है आपको, चक्कू आप आना आना, आप चक्कू हमारे पास आप, उसको पता है मैं रिकॉर्ड कर रही हूँ, उसको पता है, इसीलिए इसका ऐसा रिएक्शन आ रहा है। सर बहुत गुस्सा है, बहुत गुस्सा। भैया के बांधे को हट यहाँ से, भैया ही बांध दे बेटू, हट जा। देख लो पूरा गुंडी वाले, फुल ऑन गुंडी वाले मूड में आ चुका है टकलू मेरा, देखो कुछ बोला कैसे कर दिला, देखो यही रस्सी काटता है सारा। गुंडी इधर देख, गुंडी इधर देख, गुंडी इधर चोट, इधर घूमा चोट, इधर घूमा चटको, इधर घूमा, इधर देखो चटको, फिर देख रहा है कैसे रस्सी काट रहा है, देख रहा है ना। चोट मिट्टू के देखा, भैया प्यार करो था बिट्टू। गाइस मैं टकलू और मिठुआ से भोजपुरी में बात करती हूँ, बिहारी में ही बात करती हूँ, इसलिए मैं ऐसे ही करी हो, तो आप लोग यहाँ पे थोड़ा सा एडजस्ट कर लेना। और ये आ गया मेरा सबसे प्यारा हीरो, मेरा हीरो आ गया मिठुआ। आगे का गाना गाऊंगी तो कॉपीराइट आ जाएगा। ये देखो मेरा सोना बच्चा, ओले मेरा क्यूटी पाई, मेरा सबसे प्यारा तो मेरा यही बच्चा है। ढूंढू प्यार करता नहीं बेटा, प्यार करता नहीं सोना, मेरा बच्चा, मेरा सोना बच्चा है गाइस। तो कटवा दे, झगड़ा करवा दे। देख रहे गुंडी को, देख रहे हो गुंडी को, हाँ इसको फिर तू लड़वा दे, झगड़वा दे अच्छे से, पूरे अच्छे से। नो बेटू कटू कटू कर लेगी, गुंडी से दूर रह, पुनः दूर रहा। हम क्यों गुस्सा ना कर सकते, देख रहे हो नौटंकी, बाप रे। कैसे बोला चोट कैसे बोला चक्कू, छोटकी के टकलू पे मेरा ये देखो टिनी सा कुछ तो निकला हुआ है, ये देखो फेदर टाइप का। और ये मेरा गुंडा फिर से आ गया, गुंडा ओए भाई दूर रखना तो कांड कर देगी टकलू इसके। ये मेरा बच्चा सीधा साधा है, मेरा सोना बच्चा, जलेबी जैसा है मेरा मिट्टू गाइस। भाई साहब तू दूर रह मिट्टू, मारूंगी तेरे को, आइयो मत इधर तू। देख रहे हो गुंडी को, देख रहे हो ना, दोनों के बीच में एकदम नहीं बनता, दोनों एक दूसरे के कट्टर दुश्मन है गाइस, कट्टर दुश्मन, एकदम ऑपोजिट है दोनों, प्लस माइनस आप बोल सकते हो। देख रहे हो। और टकलू हमेशा मिठुआ पे हावी होता है, बाई चांस मिठुआ टकलुआ को मारने के लिए दौड़ जाता है और लड़ लेता है। क्यों? क्योंकि
जब टकलू डरा होता है, सहमा होता है, उस टाइम पे मिठुआ समझ जाता है कि अभी टकलू पे अटैक कर सकता है, तभी करता है, वरना टकलू ही मैक्सिमम टाइम जो है वो हावी होता है। ये देखो चल, और मैं यहाँ पे खिड़की पे चढ़ के टकलुआ को दिखा रही हूँ, देख रहे हो। इनकी बदमाशी चलते ही रहेगी, ऐसे ही रहते हैं ये लोग बदमाश लोग। कर बदमाशी, रहा जाता नहीं हम जो। सो गाइज अभी मैं आई छत पे चावल देने के लिए चिड़िया को, जैसा कि मैंने आपको बोला था, और देते देते जो है चिड़िया पहुंच गया खाने के लिए मिठुआ का दोस्त जो कि मैना है। और आके वो कैसे खा रहा है आप तो पहले ये देखो, और ये देखो ये कैसे चावल खा रहा है, देख रहे हो। मतलब देते देते आके खाने लगा, और जैसे रिकॉर्ड की तो उधर वो कूद के भाग गया। मतलब क्या ही बोलूं, क्यूटी पाई। मैं जा रही हूँ छत पे क्योंकि दूसरे साइड से बहुत तेज बारिश आ रही है, बहुत तेज। चलो देखते हैं, आ ही गया। और ये देखो कितना तेज बारिश होने लगा अचानक। गाइस ये देखो इतना खतरनाक बारिश, भाई साहब क्या होगा। देखो पूरा छत पानी पानी हो चुका है यहाँ पे। अभी देखो तो अभी थोड़ी देर पहले मैं छत से नीचे गई थी ताकि थोड़ा सा अंदर जाऊं, क्योंकि बैठ के बोर हो गई थी। और 10 मिनट भी नहीं हुए थे, अचानक से मम्मी बोली कि वेदर खराब हो रहा है, बाहर निकल के देखूं तो पूरा अंधेरा हो रखा है, और दूर से लग रहा है कि बारिश जो है वो होता हुआ आ रहा है। और जैसे ही मैं दौड़ के आई कि छत पे देखूं, रिकॉर्ड करूं कि कैसे दूर से बारिश आती है, उतने देर में देखो, ये देखो, अभी देखो, देखो इतनी तेज बारिश हो रही है गाइस, इतनी तेज। देखो मैं चिल्ला चिल्ला के बोल रही हूँ ताकि आपके पास आवाज आए, क्योंकि पूरा पानी पानी हो रखा है, पूरा पानी पानी। देखो देख रहे हो इतना ज्यादा बारिश हो रहा है, मतलब कि क्या ही होगा यहाँ का गाइस। नो आई हैव नो एनी आइडिया गाइस। मतलब आगे में ऑलरेडी इतना पानी भरा हुआ है और फिर से इतना तेज बारिश हो रहा है। मतलब इस जगह का तो भगवान ही भला करे, बट फिलहाल बहुत खतरनाक वाली बारिश हो रही है। देखो देखो कितना तेज बारिश हो रहा है। और मम्मी से छुप छुपा के आई हूँ, वरना मम्मी को पता चला तो मम्मी मेरे को कूटेगी, क्योंकि मम्मी बोलती है बारिश में बाहर नहीं जाने के लिए। और फिर भी मैं चोरी से यहाँ पे आई हूँ। बिजली बिजली गिरता है जिसके लिए फोन लेके आने को तो एकदम मना करती है, बाहर निकलने को भी मना करती है। और मैं बाहर आ गई हूँ, देखो छत पे। मम्मी को पता नहीं है, मैं फटाफट से भागूंगी अभी। इधर भी देखो कैसे तेज बारिश हो रही है, यहाँ देखो, देख रहे हो, देखो कितना बारिश। तो बस मैं बारिश दिखाने के लिए छत पे आई थी फटाफट से चोरी से, क्योंकि मम्मी को पता चलेगा तो मम्मी मारेगी। देखा आपने कितना तेज यहाँ पे जो है बारिश हो रहा है, और मैं फटाफट से यहाँ से भागी, वरना मेरी को मम्मी अगर पता चला उसको थोड़ा सा भी भनक को मेरे को मतलब खतरनाक वाला फूटेगी। तो फिलहाल तो मैं घर ही भागूं, यहाँ पे रुक के कोई फायदा है नहीं बारिश में, और मैं काली काली दिख रही हूँ गाइस। चलो, और इधर देखो आगे साइड में तो और खतरनाक हो रखा है। ये देखो कितना बारिश हो रहा है, देख रहे हो। क्या ही बोलूं, यहाँ पे देखो ऑलरेडी इतना तक का पानी आ रखा है, फिर से भर रहा है। अब तो कितना होगा उसका कोई ठिकाना ही नहीं है, इतना बारिश हो रहा है। मतलब बाढ़ आने वाला है लगता है। शिव सागर के बाद अब यहाँ आपकी बारी है। देखो चाय पियोगे भैया? सो मैं जा रही हूँ चाय पीने। गाइस मूवी का डायलॉग मारी, और ये देखो हो गया है इवनिंग, और अंधेरा तो हुआ नहीं है क्योंकि अभी इतना तेज बारिश हो रहा था, और अचानक से धूप भी निकल गया और धूप चला भी गया क्योंकि शाम हो चुका है। तो अभी शाम हो चुका है तो मैं पी रही हूँ यहाँ पे चाय, और लेके बैठी हुई हूँ बिस्किट। और ये देखो मेरे बिस्किट के प्लेट में क्या क्या है। देखो मतलब नहीं खाती हूँ तो नहीं खाती, लेकिन खाऊंगी तो ठूस के खाऊंगी। ये 3 बिस्किट, और ये मैं अभी सारे के सारे जो है वो खाने वाली हूँ। एंड गाइज ये देखो मेरे किचन का हाल क्या हो रखा है, पूरा का पूरा कबाड़ा। बट वेट, और अब सही है ना। तो गाइज मेरा किचन साफ हो गया और मैं पहुंच रही हूँ किचन में फिर से क्या करने, रात का खाना बनाने के लिए। और मैं क्या बना रही हूँ आप पहले ये देखो। तो ये है वो चीज जो मैं बनाने वाली हूँ। इसको यहाँ पे असम में तो बोलते हैं भात करेला, और इसको आपकी तरफ में क्या बोलते हैं पता नहीं। ये देखो करेला का छोटा भाई बोल सकते हो, कटौला बोलते हैं इसको। बहुत सारे मैंने मतलब गूगल करके रखा हुआ है। कटौला बोलते हैं, मीठा करेला बोलते हैं, और बहुत कुछ बोलते हैं, पता नहीं ये क्या है, बट हमें यहाँ पे भात करेला बोला जाता है। हमारे यहाँ पे हम यही बोलते हैं। और यहाँ पे मेरा कढ़ाई में तेल जा चुका है। अभी इसमें 5 फोरन डालूंगी क्योंकि लहसुन प्याज जो है वो बंद है। और उसके बाद इसमें डालूंगी ये मिर्ची, और उसके बाद मैं इसको बनाने वाली हूँ। देखो पहले डाल दू और 5 फोरन हो चुका है डन। और मैं डालूंगी इसमें सब्जी, ये देखो गया। अब यहाँ पे बनेगा ये कटोरा, पता नहीं क्या क्या नाम है गाइस।
और ये यहाँ पे ऑयल जो है वो थोड़ा सा कलर डार्क हो चुका है, क्योंकि सुबह में मैंने पापड़ बनाया था ना, तो वही वाला थोड़ा सा बचा हुआ था, तो उसी में मैंने इसको भी ऐड कर दिया। और ये देखो टेस्टी टेस्टी सब्जी, और ये बहुत मज़ा आएगा खाने में। मेरे को उतना पसंद नहीं है, बट मैं फिर भी खा लेती हूँ, क्योंकि हर चीज़ खाना चाहिए, फ़ायदा करता है। और ये बस आपको सुनाने के लिए मैं नहीं खाती हूँ, जल्दी का है ये देखो, ये अभी यहाँ पे बनेगा। एंड गाइस मेरा भुजिया बनके रेडी, देखो बन गया। कटोला, पकौड़ा और मीठा करेला, छोटा करेला, और हमारे यहाँ भात करेला। गूगल किए गाइस मैंने सारे नाम, मेरे को दिखाई गूगल किए मेरे सारे नाम गाइस। ये देखो मेरा कटोला पटोला भात करेला बनके रेडी हो गया। ये ऐसा दिखा। अभी बनाऊंगी मैं रोटी, और इसको करती हूँ यहाँ पे साइड। गाइस मैं बना रही हूँ यहाँ पे रोटी, देखो सब्जी बन गया, आई मीन भुजिया जो है वो बन गया, और ये बन रहा है मेरा यहाँ पे रोटी, जैसा कि आप देख सकते हो। ये देखो, और इसके साथ में कुछ और दिखाना चाहती हूँ आपको, देखोगे? ये देखो इसकी नौटंकी, यहाँ पे आके बैठा है। जब मैं किचन में आती हूँ तो इसको यही आना होता है, भाई का उंगली मांग रहा है, और उंगली मांग के देखो उसको कैसे कर रहा है। उंगली नहीं दे रहा तो वो नीचे कर ले रहा है, फिर दे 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 बेचारे को चीची उगल के रखा हुआ है इसकी चोंच में। देखो गाइस, एव मिट्टू, और देखो फिर से उसको छेड़ेगा। देखना, कौन बोलता है कि तोता को उंगली दिखाने से तोता काटता है? ऐसा कुछ भी। देखो देखो उंगली के लिए कैसे लटक रहा है, देख रहे हो? इसका हाथ मांग रहा है भैया का अपने। और ये देखो देखो इसकी नौटंकी, देख रहे हो ना कैसे करता है गुंडा। और मैं यहाँ पे रोटी बना रही हूँ, इसके चक्कर में मेरा रोटी भी न जल जाए। देखो एंड गाइस मेरा खाना पीना हो चुका है, और मैं जा रही हूँ अभी सोने के लिए, और आज के इस ब्लॉग को यहीं पे एंड करूँ। तभी तो जल्दी सोऊंगी, तो जल्दी आपके लिए एक नया ब्लॉग कल लेके आऊंगी। सो आज के इस ब्लॉग को यहीं पे एंड करती हूँ, और मिलती हूँ आपसे कल एक नए ब्लॉग के साथ में। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड बाय बाय।